आखिर सलाम है इस कारपेंटर को जिसने इतनी मेहनत से एक लकड़ी के टुकड़े से इतनी खूबसूरत चीज बनाई जिसे देखकर आपका मन खुश हो जाएगा। सबसे पहले इसने इस लकड़ी को एक कुर्सी का आकार दिया और इसके बाद बीच के हिस्से को निकाल लिया। जब तक ये कारपेंटर इस कुर्सी को बनाने के लिए मेहनत करता है, आप भी थोड़ी मेहनत करके इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए। फिर कारपेंटर ने इस कुर्सी की बहुत प्यार से फिनिशिंग की जो देखने में बहुत खूबसूरत लग रही है और अब ये कुर्सी रेडी है। आपको ये कुर्सी कैसी लगी कमेंट में जरूर बताएं।